Hello everyone, this is Mohini and you are watching my channel Lady Driver. So कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब बहुत अच्छे होंगे और मेरे वीडियोस इंजॉय कर रहे होंगे। सबसे पहले तो वीडियो में जाने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि सो दैट जो भी नीडी पर्सन्स हैं जिनको भी लाइक ड्राइविंग सीख रहे हैं तो उन तक मेरी वीडियो पहुंच सके। चलिए अब आते हैं वीडियो की बात पर। यस, आज का वीडियो होने वाला है 2 व्हील ड्राइविंग। यस, बहुत दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड किया था स्कूटी ड्राइविंग का। सो काफ़ी लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आगे का इसका पार्ट बनाइए, तो आज उसी का सेकेंड पार्ट है। यस, स्कूटी ड्राइविंग आज होने वाली है, तो चलिए लेट्स move to the video. I have this key of my scooty. तो ये है हमारी बेसमेंट पार्किंग, जहाँ पे मेरी स्कूटी में खड़ी इतनी मिट्टी जम गई है इस पर। पहले तो स्कूटी को करते हैं साफ, क्योंकि मुझे पसंद है चमकती हुई गाड़ियाँ। ये रहा मेरा हेलमेट और सेफ्टी के अंदर। पहले स्कूटी को करेंगे साफ। स्कूटी साफ करके अच्छे से फिर निकलते हैं। इतनी धूल होती है यहाँ पर कि गाड़ी चाहे कितनी भी साफ कर लो, साफ नहीं जाती। फटाफट से मारते हैं कपड़ा। फर्स्ट पार्ट मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है स्कूटी ड्राइविंग का, तो मैंने आपको दिखाया था स्टार्टिंग में कैसे स्कूटी चलाना सीखना है। मेरा सेकंड पार्ट, क्योंकि रिक्वेस्ट हो गया यार, मेरे कपड़े में डालना चाहिए। For safety, हेलमेट से पहले मुझे अपनी बाल भी करना होता है, बैटरी ड्राइविंग में कोई प्रॉब्लम ना है। Helmet is on. Driving mode is on. Helmet is very important, so don't skip this part. लास्ट का जो वीडियो था उसमें हेलमेट पहनना भूल गई। पहनने के बाद सोचा आस पास ही जा रही हूँ तो बट नहीं, हेलमेट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो उसमें हेलमेट को लेकर के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, तो इसलिए सबसे पहले मैंने आज हेलमेट ही पहना। चलिए स्टार्ट करते हैं।
स्टार्ट हो रही है। यार इसको क्या हो गया? प्रॉब्लम हो क्या हो गया? ये रिजल्ट पे आ गई, इसलिए स्टार्ट ही हो गई। क्या तुम स्टार्ट करके देखो। हाँ, मुझे आज का प्लान भी खराब होता हुआ दिख रहा है। ओके सी मेरी स्कूटी स्टार्ट नहीं हो रही है, तो आई डोंट थिंक कि ये प्लान थोड़ा सा मुझे डाइसी सा लग रहा है, होगी या नहीं होगी। अगर स्कूटी स्टार्ट हो जाती है तो वेल एंड गुड, हम ड्राइविंग देखेंगे। अगर नहीं होती है तो इसमें एक चीज़ है कि अगर कभी आपकी स्कूटी ऐसे है डम कर रही है आपको, तो इसको किक स्टार्ट करके स्टार्ट कैसे करना, ये मेरे लिए भी आज बड़ा चैलेंज है और आपके लिए भी होगा अगर कभी ऐसा हुआ तो। चलिए स्टार्ट करके देखते हैं कि क्या ये किक स्टार्ट से स्टार्ट होगी और क्या मैं स्कूटी को स्टार्ट करने में सक्सेस होगी। जानने के लिए बने रहिए मेरे चैनल लेडी ड्राइवर पे। देखिए, सबसे पहली बात किक स्टार्ट करने का बेस्ट तरीका क्या है, हम इस पे पैर रखेंगे, ठीक है। किक करने के लिए ऐसे पैर रख करके, और दूसरे पैर जब हम इसको प्रेस करेंगे तो हमने दूसरा पैर ऐसे उठाना है। जी, ठीक है, 1 सेकेंड। ऐसे एंड ऐसे करके ये पैर, इससे कि पूरा का पूरा सपोर्ट हमारा इस पर पूरा का पूरा प्रेशर डाल सके। तो आज मैंने गलती से हील पहन ली, मुझे कहीं जाना था। 1 सेकेंड, मैं ट्राई करती फिर से। जैसे हुआ था हम होंगे कामयाब। सेल्फ स्टार्ट पे आ गई है, मैंने ध्यान नहीं दिया। स्कूटी जब रिजल्ट पे आ जाती है तो करती हूँ, मैं स्टार्ट करके जब रिजल्ट में होती ना तो बैटरी अच्छे से चार्ज नहीं होती और फिर ये प्रॉब्लम करती है। कभी कभी जब स्कूटी लेने में जाओ तो किक स्टार्ट ज़रूर करनी है। मतलब अगर आप सेल्फ स्टार्ट कर रहे हैं तो 2 बार सेल्फ स्टार्ट कर रहे हैं तो एक बार उसको किक स्टार्ट ज़रूर कीजिए, और वो हम लोग करते हैं अपने आराम से। आज ये स्कूटी स्टार्ट करनी है। क्या हो गया, कभी कुछ प्लान करो तो टाइम है नहीं। लास्ट टाइम ट्राई करते हैं, आप भी देखें कभी ऐसी सिचुएशन में ब्रेक प्रेस करके रखें थोड़ा सा और किक स्टार्ट करेंगे। पैर एक ये वाला जो हमारा लेफ्ट लेग है, सॉरी राइट लेग को थोड़ा सा ऊपर करेंगे और पैर से जंप करेंगे। फाइनली मैंने किक स्टार्ट कर दी। ठीक है, अगर कभी ऐसी सिचुएशन है आपकी स्कूटी स्टार्ट नहीं हो रही है, किक स्टार्ट करनी है, उसके बाद थोड़ी देर से इंजन को वार्म अप होने के लिए या तो थोड़ी देर स्टार्ट करके छोड़ देना या थोड़ी देर उसको ऐसे करना है, उससे इंजन स्टार्ट हो। अगर आप तुरंत ऐसे स्टार्ट
स्टार्ट करके चलाने लग जाएंगे तो हो सकता है कि स्कूटी रास्ते में फिर से बंद हो जाए। तो ऐसा ना हो इसके लिए मैं थोड़े पानी को गर्म करके रखूँ। स्कूटी रिजर्व पे है, इस रेड साइन पर है, इट मीन्स ये रिजर्व पे है। ये साइन है फुल एंड एम्प्टी। जो हमारी इस लाइन है सुई है वो रेड की हो जा रही है, इट मीन्स ये रिजर्व पे आ चुकी है। तो चलते हैं अभी, पहले तो इसको देखते हैं, चेक कराते हैं क्या बैटरी में प्रॉब्लम है कि क्या है, और पेट्रोल भी डलवाते हैं। हाँ मैंने फिर से बंद कर दी है, स्टार्ट नहीं होगी, देखते हैं। क्यों कर दी मैंने इसको बंद? होगी फिर से भी स्टार्ट है। लेकिन प्लान था कुछ और करने का, लेकिन आज अनफॉर्चुनेटली कुछ और हुआ। दिखानी थी आपको ड्राइविंग, बट दिखानी पड़ गई किक स्टार्ट, क्योंकि स्कूटी स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो आज का लेसन जो होगा वीडियो को वो यही है, हाउ टू किक स्टार्ट योर स्कूटी। जब भी कभी ऐसा हो जाए तो स्कूटी को किक स्टार्ट कैसे करना है वो मैंने आपको करके दिखाया, और होप है कि अगर आपके साथ कभी ऐसा होता है तो आप ऐसा कर सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन सी यू, बाय बाय। और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियोस को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।